नमस्कार दोस्तों, घरेलू टोटके चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, घरेलू टोटके चैनल में हम आपको बहुत सारे घरेलू टोटके और असरदार उपाय बताते हैं जो आपके जीवन की हर कठिनाई और परेशानी को दूर करती है। आज इस वीडियो में हम आप लोगों को छोटे बच्चे का खांसी ठीक करने का आसान और चमत्कारी घरेलू उपाय बता रही हूँ जो आपके बच्चे का खांसी दवा से भी जल्द असर करता है और यह घरेलू उपाय करने से आपके बच्चे का खांसी कुछ ही घंटों में एकदम ठीक हो जाएगी। दोस्तों, यह वीडियो आप पूरा अवश्य देखें, तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। दोस्तों, यदि आप घरेलू टोटके चैनल में पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बजा दें ताकि हर नए वीडियो की सूचना आप तक पहुंच सके। इसे लाइक करके अपने दोस्तों और परिजनों में शेयर कर दे। दोस्तों, इस वीडियो में हम आप लोगों को छोटे बच्चे का खांसी ठीक करने का एक बहुत ही आसान घरेलू उपाय बता रही हूँ जो आपके बच्चों के लिए बहुत ही लाभप्रद सिद्ध होती है। दोस्तों, यह घरेलू उपाय करने के लिए आपको सिर्फ सीज के पत्ते चाहिए। दोस्तों, सीज का पौधा सभी क्षेत्र में पाए जाते हैं। दोस्तों, सीज के पत्ते को आप गैस जलाकर उस पर सेक ले या फिर उस पत्ते को पीलापन होने तक गर्म कर ले और फिर गर्म पत्ते का रस निकाल ले और उस रस में थोड़ा सा नमक मिलाकर अपने बच्चे को 1 चम्मच पिला दे। दोस्तों, सीज पत्ते का रस और नमक मिलाकर पिलाने से आपके बच्चे का खांसी एकदम ठीक हो जाएगा। दोस्तों, यह घरेलू उपाय छोटे बच्चों के लिए बहुत ही लाभप्रद होती है। दोस्तों, यह घरेलू उपाय को करें और इसका लाभ उठाएं। दोस्तों, यदि आपका कोई सुझाव हो तो नीचे हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। यह वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद।